A new day, a new blessing, and a new home. With this, very good morning to you students, as we are beginning with our semester 2. So, we'll start with our chapter number 30. This is your semester 2nd, first chapter, that is sharing our feelings. Hana? So, here we will read a story from a textbook. After returning home from school, there are two people with whom I like to share all my news. They enjoy listening to my tales. Now, क्या बोल रही है इधर एक लड़की कि मैं घर पे लौटने के बाद मैं सब कुछ दो पीपल्स के साथ शेयर करती हूँ. Let's see कौन है वो दो पीपल. The first person is my nani. The first person is her nani. She is always anxious to listen to me. She waits for me to return from school. अब ये गर्ल क्या बोल रही है कि उसकी नानी उसके लिए वेट करती है कि कब वो वापस आएगी स्कूल से और अपनी सारी बातें मुझे बताएगी. She is quite old. Her nani is quite old and often has back pains. She cannot see or hear well. Now her nani cannot see nor she hear well. Every day in the morning, Papa reads the newspaper aloud to her. क्या बोल रही है किसके लिए पापा रीड न्यूज़पेपर टू हर नानी. शी डज द रेस्ट ऑफ हर वर्क हरसेल्फ. देन ऑल्सो नानी डज रेस्ट ऑफ हर वर्क बाय हरसेल्फ. इफ समवन ट्राइज टू हेल्प हर शी गेट्स वेरी अपसेट. है ना, अगर कोई नानी की हेल्प करने जाता है तो नानी क्या हो जाती है, अपसेट हो जाती है. दो शी कैन नॉट सी प्रॉपरली शी इज वेरी फॉन्ड ऑफ कटिंग वेजिटेबल्स. वो अच्छे से देख नहीं पाती है पर वो क्या करती है, वेजिटेबल्स कट करती है. शी सेज दीज डेज चिल्ड्रन डू नॉट नो हाउ टू कट द वेजिटेबल्स प्रॉपरली. नानी क्या बोलती है, आजकल के बच्चों को नहीं आता है कि प्रॉपरली कैसे वेजिटेबल्स कट करते हैं. नाउ द सेकेंड पर्सन, फर्स्ट पर्सन वॉज हर नानी एंड द सेकेंड पर्सन इज बाय माई रवि भैया. कौन है सेकेंड पर्सन, रवि भैया. ही लिव विद अस. आई कॉल हिम रवि भैया एंड ही कॉल्स माई पेरेंट्स भैया एंड भाभी. क्या बोलती है वो गर्ल उसको, रवि भैया, और उसके पेरेंट्स को रवि भैया क्या बोलते हैं, भैया एंड भाभी. I do not know what our relationship is, but he is very loving brother. Now what the girl is saying? कि उसको नहीं पता है कि उनका relationship क्या है, but वो उसको क्या बुलाती है, भैया. And he is a very loving brother. He is always ready to answer my questions. His भैया is always ready to answer her questions. He never says, I will tell you later. उसके भैया उसको कभी ऐसा नहीं बोलते हैं कि I will tell you later. He at a time only solves all his queries and answers his all the questions. Ravi Bhaiya teaches in a college. Now what does Ravi Bhaiya do? He teaches in a college. The students of the college respect him a lot. Now the students respect Ravi Bhaiya a lot. A few of them come home to study from him and few of them come home to study. Okay, Ravi Bhaiya is very fond of listening to music and taking part in plays. Now Ravi Bhaiya is fond of listening to music. Unko music sunna bahut acha lagta hai aur wo different plays mein bhi part lete hain. He enjoys chatting with his friends and going out with them. He likes to chat with his friend, he likes to talk with his friend, and he also enjoys going out with them. He has a good sense of humor. The sense of humor kaisa hai? Good. Now, and makes all of us laugh. And he makes all of us laugh. Who makes all of us laugh?
Ravi Bhaiya. Now next, Bhaiya carries a white stick. Why he carries white stick? Ko bata chala? Because he is blind. When he goes out, he carries a white stick. Looking at him, moving around in the house, no one can say that he cannot see. वो जैसे घर में घूमते हैं उसको देख के कोई भी नहीं बोल सकता कि रवि भैया ब्लाइंड है. He likes to do all his work by himself. He do all his work by himself. If someone tries to help him against his wish, he gets angry. अगर कोई उनको हेल्प करने जाता है उनकी विश के बिना तो रवि भैया को क्या हो जाते हैं, रवि भैया एंग्री हो जाते हैं. Whenever he needs any help, he asks for it. अगर उनको हेल्प की जरूरत होती है तो वो पूछ लेते हैं कि प्लीज हेल्प मी. अदरवाइज वी आर नॉट सपोज टू हेल्प हिम. उनको बुरा लगेगा. सम ऑफ भैया स्टूडेंट्स टेक बुक्स फ्रॉम हिम एंड रिटर्न देम आफ्टर रिकॉर्डिंग देम ऑन टेप. रवि भैया लिसन टू दीज टेप. नाउ क्यों ऐसा करते हैं बच्चे, बुक्स लेके जाते हैं और फिर रिकॉर्ड करते हैं? क्योंकि रवि भैया देख नहीं सकते हैं पर वो सुन सकते हैं. इसीलिए क्या करते हैं स्टूडेंट, टेप में रिकॉर्ड कर देते हैं फिर उनको रवि भैया सुन लेते हैं. नाउ नेक्स्ट, भैया हैज मेनी अदर बुक्स टू. उनके पास और भी बुक्स हैं. जो बुक्स वो पढ़ नहीं सकते हैं वो टेप में से सुनते हैं. बट दूसरी बुक्स कैसी है? द पेजेस ऑफ दीज बुक्स आर थिक एंड हैव रोज ऑफ रेड डॉट्स. ही रीड्स बाय रनिंग हिज फिंगर्स ऑन द रेड डॉट. अब उनके कैसे हैं? उनके पेजेस बहुत थिक हैं, बहुत मोटे हैं और उसमें कैसे लिखा हुआ है, डॉट्स के थ्रू लिखा हुआ है. इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे कि व्हाट इज दिस ऑल. टू हैव फन विद भैया आई समटाइम्स चेंज द फेसेस ऑफ हिज स्टिक. फन करने के लिए व्हाट डज शी डू? शी चेंज द फेस ऑफ हिज स्टिक. ही डज नॉट गेट अपसेट बट नेवर ही डज गेट अपसेट बट नेवर गेट्स एंग्री. वो थोड़ी सी अपसेट तो हो जाते हैं बट वो कभी भी गुस्सा करते नहीं है. आफ्टर ऑल I am his favorite sister, Seema. क्या है वो उनकी favorite sister? Now what is her name? Her name is Seema. I had hardly reached the door that Bhaiya spoke up. Seema, you seem to be very happy today. अब वो door पे आई थी और उसने कुछ बोला तो भैया को बता चल गया कि सीमा आज बहुत ज्यादा ही खुश है. अब वो क्यों खुश थी? Bhaiya recognized not only me but all the other family members from the sound we make as we move. Bhaiya ko sab family members ka pata chal jata hai ki wo happy hai, sad hai ya fir. He can even tell whether I am happy or sad. Wo bata sakte hai ki Seema aaj happy hai ya fir sad hai. Now why she was happy? Because Bhaiya finally I am in the football team. She selected in the football team. I shared my news with him. He patted me and shabashidi and said lovingly. And lovingly what he said? From today you are my football coach. Now Bhaiya ne Seema ko kya bola? Aaj se tum meri football coach ho. Ab is story se humko kya pata chalta hai ki हमको ब्लाइंड लोगों की हेल्प करनी चाहिए, उनके साथ फीलिंग्स शेयर करनी चाहिए. बट उनकी विश के अगेंस्ट जाके उनको हेल्प करना क्या होगा? उनको अपसेट करना. इफ दे आस्क यू फॉर हेल्प देन ओनली यू हेल्प देम. ओके, दिस इज द चैप्टर शेयरिंग अवर फीलिंग्स. नाउ वी विल सी समथिंग एक्स्ट्रा. देयर मे बी पीपल लिविंग इन अवर एरिया who cannot see. Mari area mein kuch aise people honge who cannot see. They are known as blind people. What do we call them? We call them blind people. What do we call them? Blind people. About 3% of the people living in our country are blind. Hamari country mein kitne percentage of the people?
people are blind? 3%. Such children should be sent, such children, to special school meant for the blind right from their childhood. अब ऐसे बच्चे जो स्टार्टिंग से ही ब्लाइंड है उनको किसी एक ऐसे राइट स्कूल में भेजना चाहिए जहाँ पे ये ब्लाइंड बच्चे होते हो, सो दैट दे कैन लर्न इजीली विद द हेल्प ऑफ द स्पेशल स्क्रिप्ट. वो किसमें लर्न करेंगे? एक स्पेशल स्क्रिप्ट होती है उनके लिए, ब्लाइंड लोगों के लिए, फॉर द ब्लाइंड, नोन एज द ब्रेली स्क्रिप्ट. क्या बोलते हैं उसको? ब्रेली स्क्रिप्ट होती है. नाउ वी विल सी व्हाट इज, नाउ व्हाट इज ब्रेली? अ रो ऑफ रेज डॉट्स इज मेड ऑन अ थिक पेपर. एक थिक पेपर के पे सिक्स डॉट्स होती हैं, उनपे वो लोग ऐसे रो बनाते हैं. ठीक है, दिस स्क्रिप्ट इज बेस्ड ऑन सिक्स डॉट्स. हाउ मेनी डॉट्स? सिक्स डॉट्स. द ब्लाइंड कैन इजीली रीड व्हाट इज रिटन बाय रनिंग देयर हैंड्स ऑन दीज रेड डॉट्स. एंड द ब्लाइंड कैन इजीली रिकॉग्नाइज एंड दे कैन इजीली रीड व्हाट इज रिटन. द इन्वेंटर, नाउ हु इन्वेंटेड दिस ब्रेली? वॉज अ फ्रेंच नेम्ड लॉइस ब्रेली. किसने इन्वेंट की थी ये स्क्रिप्ट? लॉइस ब्रेली ने. He lost his eyesight when he was just 3 years old. उसने अपनी eyesight 3 years old में ही, वो क्या हो गया? Blind हो गया. कैसे blind हो गया? So एक बार जब उसके dad car repair कर रहे थे, when his dad was repairing his car, then he was playing with his tools. He was playing, वो उनके tools के साथ खेल रहा था. तो खेलते खेलते क्या हुआ? उसको आंख में कुछ एक टूल नोकीला था, वो लग गया. लग गया तो ऐसे उसकी आई साइट चली गई. इन दिस वे ही बिकेम ब्लाइंड. हिज नेम वॉज लॉइस ब्रेली. 3 years ओल्ड ही बिकेम ब्लाइंड. अब देखो ऐसे होता है, ये सिक्स डॉट्स है, दिखी सिक्स डॉट. अब वन डॉट को थिक कर दिया, दैट मीन्स इट इज ए. टू डॉट्स ऐसे थिक की, दैट मीन्स बी. टू डॉट्स लाइक दिस वे C, three dots this way, D, ऐसे पूरी अल्फाबेट A to Z ऐसे लिखी गई है. तो पहले ये लोग पूरी एबीसीडी ऐसे सीखते हैं. डॉट्स, ये डॉट्स बहुत ऐसे अमूव टच करेंगे ना तो ये बहुत हार्ड होती है, टच करते ही पता चल जाएगा कि ये कौन सा अल्फाबेट है. सो दिस इज द पिक्चर ऑफ द ब्रेली स्क्रिप्ट विच ब्लाइंड पीपल यूज टू लर्न. ओके, नाउ हु इज शी? She is the Helen Keller. She was also blind. We will read her story also. Helen Keller is another shining example of how people can win in spite of their disabilities. Being disabled, how they can come forward, they can be well known also, hai na? She could not see. She was also blind. She could not speak and neither could she hear. She could not speak also, she could not hear also, means she was dumb and deaf also, plus she was blind. She made a worldwide name for herself by studying and becoming a graduate. Hello? Ek blind ke liye, she was also dumb and deaf. Who? Helen Keller. मैंने आपको दिखाई उनकी पिक्चर, है ना, वो क्या थी? डम एंड डेफ प्लस ब्लाइंड. इन स्पाइट ऑफ बीइंग विद दीज डिसेबिलिटीज शी बिकेम अ ग्रेजुएट. शी इज एन इंस्पिरेशन टू मिलियंस. शी इज एन ग्रेट इंस्पिरेशन टू मिलियंस ऑफ पीपल ऑल ओवर द वर्ल्ड. शी इज द ग्रेट इंस्पिरेशन. इंस्टेड ऑफ फीलिंग जस्ट पिटी फॉर सच पीपल, इट इज मोर इम्पॉर्टेंट to be helpful to them and ensure that they do not become objects of pity. उनके लिए sad feel करने की बजाय हमको उनके साथ बात करनी चाहिए ताकि वो अपनी feelings हमारे साथ share कर सके, ना कि उनके लिए pity feel करना है आपको, है ना. Among normal people like us, we must accept them wholeheartedly. हमको उनको क्या करना चाहिए? एक्सेप्ट करना चाहिए, होल हार्टेडली उनको अच्छे से एक्सेप्ट करना चाहिए. सो दिस वॉज योर चैप्टर नंबर 13, शेयर.
Students, read the story from your textbook. Thank you. Have a nice day.